किया और उनकी याद में बना हुआ संग्रहालय के भी हमने लोगों को समर्पित किया पतंग राव जी शून्य से शिखर तक पहुंचे उनका जीवन एक साधारण शिक्षक की सफलता की कहानी है यह आम लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत है एक गरीब किसान परिवार में पैदा होकर मेहनत और विजन के बूते उन्होंने शानदार काम शिक्षण क्षेत्र में किया और इस भाग के लोगों को उन्होंने अपना योगदान दिया सांगली से दिल्ली तक ये शिक्षण क्षेत्र फैला हुआ है हर क्षेत्र में है के जी से लेकर यूजी तक और सभी लोग इस संस्था को इतना प्रेम करते हैं कि खासकर किसान लोग यहाँ पर जो शिक्षण लेते हैं उनके बच्चे शिक्षण लेते हैं उसको बहुत याद करते हैं और उनके सुपुत्र विश्वजीत कदम भी उन्हीं के रास्ते पे चल रहे हैं उन्होंने उस संस्था को संभाला है आगे लेके चल रहे हैं और हमारे पार्टी के ओर से वो जो बार बार चुन के आ रहे हैं ये उनका पिताजी का आशीर्वाद है और शिक्षण संस्था में उन्होंने जो काम किया उसका एक बहुत बड़ा इतिहास है तो भाइयों मैं यही कहना चाहता हूं विश्वजीत कदम जी यंग है एनर्जेटिक है और उन्होंने अपने असेंबली क्षेत्र में मैं सुना एक लाख चालीस हजार से उन्होंने जीता है यानी करीब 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 जो मोदी पार्लियामेंट में जीता है उतने ही वोटों से उन्होंने असेंबली में जीता है मोदी पार्लियामेंट में उन्होंने जीता एक लाख सत्तर हजार से लेकिन इन्होंने एक ही असेंबली में एक लाख चालीस हजार वोटों से जीता ये बहुत बड़ी बात है आपकी देन है और आपका आशीर्वाद है अगर आपका आशीर्वाद नहीं होता तो कोई भी पॉलिटिक्स जो पतंगराव जी ने उन्नीस में अपनी संस्था शुरू की वो संस्था बहुत अच्छी चल रही मैं अभी शरद पवार जी से बात किया वो बोले मैंने पूछा कब उन्होंने ये संस्था शुरू की तब पवार जी बोले हम सब एक ही दफा शिक्षण संस्थाएं प्रारंभ की और बड़े बड़े हमने इस क्षेत्र में कामयाबी की है पतंग राव शुगर फैक्ट्री बनाए पतंग राव डी -सी -सी, बैंक्स में भी उनका अच्छा योगदान है हर ये जो भारतीय विद्यापीठ स्थापित किए आज दिल्ली में भी ये चमक रही है इसीलिए उन्होंने मिनिस्टर बन के इरीगेशन में काम किया सिंचाई में कोऑपरेशन में काम किया ग्रामीण विकास में इंडस्ट्री में हर क्षेत्र में उन्होंने अपनी योगदान दी है और उनका जो आज पुतला देखा मैं वो पुतला ऐसा पुतला नहीं जो मोदी ने उद्घाटन किया वो गिर गया शिवाजी महाराज हम सबके चाहते हैं और इस देश को सेवा करने में लड़ने में देश के लोगों को मजबूत करने में जो शिवाजी महाराज काम किए उनका पुतला मोदी का हाथ लगते ही गिर गया वो एक ही नहीं गिर गया कहा फूल का उद्घाटन किए अहमदाबाद में वो फूल गिर गया अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन किए वो सब टपक रहा है सुने नहीं आप टपक रहा है तो जहां पर भी वो गए हैं चुनाव के दृष्टि से गड़बड़ी में सब कुछ बना लेना उद्घाटन करना और उसके बाद छ महीने में आठ महीने में वो बिल्डिंग सब गिर रहे तो ये मोदी जी वोटों के लिए ये काम करते हैं ये अच्छा रहो बिल्डिंग अच्छी रहे इसके बारे में मालूमत नहीं लेते अरे उनके पास सब चीजें तैयार रहती है प्राइम मिनिस्टर जब आता है उद्घाटन करने के लिए यहां के अधिकारीगण यहां की सरकार सब लोग देख रेख करना चाहते हैं मैं समझता हूं इसमें कोई कमी है तो गड़बड़ी हुई जो एक तो जिस आर्किटेक्चर ने बनाया उन्होंने ये मूर्ति बनाई क्योंकि उनको कहा गया मोदी जी भाई आ रहे हैं आ रहे जल्दी करो जल्दी करो जल्दी में शिवाजी का पुतला गिर गया और महाराष्ट्र का जो नाम था आज सारे देश में बदनाम हुआ आज जो पतंग राव की मूर्ति ठहरी है वो इसी महाराष्ट्र के आदमी ने सुतार ने बनाया है सुतार मैं समझता हूँ चलगांव के हैं, इधर के ही है मराठवाड़ा के उन्होंने बनाया एक मूर्ति नहीं पार्लमेंट में जितने मूर्तियां आज ठहरे हुए हैं वो सभी मूर्ति महाराष्ट्र के एक करता धर्ता ने सुतार ने बनाया है मजबूत है पचास साल से साठ साल से मूर्तियां हैं लेकिन यहां आरएसएस के लोग जोश में आकर बनाए लेकिन ठीक नहीं बनने के वजह से आज पूरा महाराष्ट्र का अपमान और देश का भी अपमान हो रहा है भाइयों, मैं और एक बात आपको बनाना चाहता हूं एजुकेशन में आरएसएस अपना हाथ फैला रही है सिलेबस चेंज कर रही है और संविधान को भी हटाना चाहती है संविधान को हम हटाना नहीं हाउस का मजबूत हम संविधान को मजबूत रखने के लिए हम काम करेंगे राहुल गांधी जी ने तो बीड़ा उठाया संविधान को हम बचाएंगे संविधान की रक्षा करेंगे ये कहकर उन्होंने सारे देश में दौरा किया और संविधान को बचाने के लिए उन्होंने जो काम किया आज गठबंधन की मेजोरिटी नजदीक आ गई अगर 20 सीट हमको मिलते तो मोदी सरकार आपको दिखती नहीं थी ये मैं इसलिए बोल रहा हूं आपके हाथ में है संविधान को बचाना संविधान को निकालना ये आपके हाथ में है मोदी और आरएसएस ये तो इसको निकालना चाहते हैं संविधान को बाबा साहब अम्बेडकर बनाया हुआ संविधान को खत्म करना चाहते हैं। वो चाहते हैं। इससे पहले भी जब संविधान बना तब दिल्ली में नागपुर में इन्होंने ये कहा कि ये जो भारत का संविधान बाबा साहब अम्बेडकर ने जो बनाया है वो बाबा साहब नहीं कहते थे अंबेडकर ने जो बनाया है वो ठीक नहीं है मनुस्मृति का मनुस्मृति में जो कानून है जो चीजें विचारधारा है ये संविधान में नहीं है इसीलिए इस संविधान को हम नहीं मानते ये कहा तुम देखिए पढ़िए और मेरे को ताजुब होता है कि महाराष्ट्र की विचारधारा अरे ये फुले की विचारधारा है या अंबेडकर की विचारधारा है छत्रपति शिवाजी महाराज की विचारधारा है इसको आप भूल रहे हो और उनको पनपने दे रहे हो महाराष्ट्र में बीजेपी के नाम से और जो सही शिवसेना कौन सी है परसु इलेक्शन में आप देखे हैं सही शिवसेना हमारे आघाड़ी के साथ है सही एनसीपी शरद पवार के साथ है ये सब सही लोग हमारे साथ है नकली लोग उधर है इसीलिए आपको सोच समझ के इस पार्लियामेंट इस असेंबली इलेक्शन में आप पूरा महाराष्ट्र विकास आगाड़ी को मदद करना चाहिए उसको लाना चाहिए तभी देश की सुरक्षा हो सकती है हम हमारे लिए नहीं कर रहे ये देश के संविधान को बचाने के लिए आप सबके हकूक को बचाने के लिए बहुत लोग नहीं जानते क्या यहां के बहुत से लोग आजादी के पहले वोटर थे मुझे जवाब दो आप वोटर थे आजादी के पहले क्या अठारह साल के बच्चे वोटर थे मुझे बताओ 21 साल वाले थे वो भी वोटर थे नहीं जब संविधान आया बाबा साहब अम्बेडकर पंडित जवाहरलाल नेहरू और कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के लोग मिलकर तुमको आजाद वोटिंग दिलाई स्त्री को पुरुष को नौजवानों को सबको अगर वोटिंग का अधिकार मिला ये कांग्रेस के वजह से मिला और ये बाबा साहब अंबेडकर के संविधान नेहरू जी की सोच इसके वजह से मिला कम से कम ये तो सोच लीजिए लेकिन आज जो लोग संविधान को विरोध किए उनके हाथ में सत्ता आपने सौंपी है यह काम किसने किया ये मोदी ने किया तोड़ फोड़ का काम कौन कर सकते सिवाय मोदी के सबको तोड़ने का महाराष्ट्र में तोड़े इससे पहले कर्नाटक तोड़े गोवा तोड़े मणिपुर तोड़े सब जगह तोड़ दिए लेकिन लोग आज मजबूत है पुरोगामी विचारधारा को आप सपोर्ट करो अगर पुरोगामी विचारधारा को सपोर्ट नहीं करेंगे तुम्हारा शिक्षण संस्था नहीं रहेंगे शुगर फैक्ट्री नहीं रहेंगे कोऑपरेटिव फैक्ट्री नहीं रहेंगे शाह ने कोऑपरेटिव मंत्री बन गया इस देश में मैं पहले कई बार कहा कहता था कि जो होम मिनिस्टर रहता है वो कभी कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट नहीं लिया सुशील कुमार सिंधे यहां बैठे हैं वो होम मिनिस्टर थे क्या उनके साथ ये कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट था इससे पहले अनेक लोग थे कोई भी नहीं लिया इन्हों इसलिए लिया कि शुगर के सुगर फैक्ट्रियों के तोड़ना शुगर फैक्ट्रियों के लोगों को दबाना और डीसीसी बैंक को दबाना और जो नोटबंदी हुई उस नोटबंदी के काले पैसे सफेद करने के लिए यह कोऑपरेटिव बैंकों का उपयोग किया गया यह असल है चोरी का माल वहां पर छिपाने के लिए यह लिया गया और वही लोग बोलते हैं ऐसे लोगों से आप दूर रहना चाहिए और शिक्षण सबसे बड़ा मुद्दा है देश के लिए इसीलिए बाबा साहब अंबेडकर ने हमेशा ये कहा शिक्षित बनो एजुकेट देन ऑर्गेनाइज एंड और एजुटेट शिक्षण लो संगठन बनाओ और अन्याय के विरोध तुम लड़ो ये उनका संदेश था ये आज भी महाराष्ट्र के इस भाग के लोगों का यही संदेश है हर बच्चे को पढ़ा रहे इंजीनियरिंग मेडिकल पैरा मेडिकल सब चीजें यहाँ पर कोलापुर हो और हमारे सांगली हो सातारा हो या अपने कुना हो बारामती हो ये सब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के लिए आगे बढ़े तो इसलिए आप लोग हमारे सारे साथी इसको याद रखिए और मैं फुले की एक बात आपके सामने रखूंगा साथियों आज तो शिक्षक दिवस है मनाया जाता है इस मौके पर मैं महात्मा ज्योतिबा फुले की पंक्ति को याद करता हूं विद्या बिना मती गेली काय गेला मती बोले तो क्या है मालूम विद्या बिना मति के ली मति बिना नीति के लिए नीति बिना गति के लिए और गति बिना वित्त केले वित्त बिना सूत्र खचले इत के अनर्थ एका अविद्य ने केले यानी जिसके पास विद्या नहीं है वो कुछ भी काम का नहीं है और विद्या ये शूद्रों को नहीं मिला आसानी से ये संविधान आने के बाद सब सूत्रों ने स्कूल खोला कॉलेज खोला इंजीनियरिंग कॉलेज खोला मेडिकल इसका तो याद रखिए अरे जो लोग तुम्हारे को नजदीक आने नहीं देते थे पढ़ने नहीं देते थे पढ़ना है तो मनुस्मृति को लेकर वही पढ़ते थे दूसरे कोई नहीं पढ़ते थे लेकिन हमको याद नहीं है अरे हम स्कूल के बाहर बैठते थे आपको याद नहीं आप अंदर अभी आ गए तो आपको नजदीक नहीं बिठाते थे वो भी आपको याद फिर क्या याद रखेंगे आप ऐसा ही राज इस देश में आरएसएस और बीजेपी लाना चाहती है ऐसे ही राज ऐसे ही शिक्षा मनु की शिक्षा विचारधारा को ये शिक्षण क्षेत्र में लाना चाहते हैं इसके लिए आप मजबूत बनना है इसके लिए डेमोक्रेसी को आप टिकाना है अगर डेमोक्रेसी को आप टिकाएंगे नहीं तो समझी कि हमको बुरे दिन आने वाले हैं भाइयों ये जो मैं आपसे कह रहा हूं ये दिल से कह रहा हूं क्योंकि हम लोग पिछले का याद नहीं रखेंगे जो हमारे लिए लड़े हैं आजादी के लिए लड़े हैं इनका इनके लिए हमको याद रखना है और आजादी आने के बाद जो आज मेवा खाते बैठे हैं उनको आप कहना चाहिए भाइयों बस मेहनत करा मुर्गा अंडा खाया फकीर ऐसा होता है तुम्हारा बस करो मेहनत तो अपने लोग किए कांग्रेस के लोग किए और जो लोग लड़ते हैं वो किसी को डरते नहीं अब राहुल गांधी जी ने हमेशा अपनी बात रखने में कभी डरे नहीं और डरेंगे भी नहीं और पार्लियामेंट में जब उन्होंने बात शुरू की अपोजिशन पार्टी के नेता के रूप में तब सब कुछ उन्होंने बताया सब भगवान के, के साथ उन्होंने बोला शंकर जी कैसे हैं क्या बोलते हैं किस विचारधारा के गुरु नानक कैसे हैं और पैगंबर कैसे हैं हर नेताओं के हर जो धर्म के मुखिया हैं उनके फोटो देखकर सब लोग परेशान हो गए ए, मोदी कभी अपेक्षा नहीं किए थे मोदी जी हमेशा सिर्फ अपने विचारों से चलते हैं। कैसा दबाना ईडी में कैसा दबाना सीबीआई लेकर कैसा दबाना विजिलेंस को लेकर कैसा करना ये काम मोदी करते हैं। मैं एक बार पेपर में देखा कि मुझे मालूम नहीं शाह और मोदी को क्या प्रेम हमारे शरद पवार जी के ऊपर आया मालूम नहीं एकदम उन्होंने उनको भी पूछा नहीं सीधा उन्होंने छठ प्लस सिक्योरिटी का अनाउंस कर दिया अरे जब जरूरत थी उस वक्त तुमने नहीं दिया अब तो लोग उनका संरक्षण करने के लिए तैयार है अब जज सिक्योरिटी तुम्हारी चाहिए तुम्हारा जज सिक्योरिटी तुम रख कुछ ना कुछ करने के लिए दूसरों को कुछ उनका उनको भी हमने दिया क्योंकि वो डर रहे हैं जब आदमी डरता है तो उनको सिक्योरिटी की बहुत जरूरत होती है अब आपको मालूम है बहुत घमंड के साथ हमेशा मोदी जी फिरते थे बोलते थे एक अकेला मोदी सबको भारी सुना नहीं है। नहीं सुने अरे क्या भाई इतने लोग बैठे मोदी का पार्लियामेंट में जिसने जो कहा वो नहीं सुने आपने एक अकेला सपे भारी मोदी उन्हों खुद ही बोलते थे अब बोल रहे हैं ये शक्ति आपकी है आपके शक्ति के वजह से आज हम मजबूत अलायंस बनाकर पार्टी एक संगठन करके हमने बनाया है तो इसलिए आप लोगों का आशीर्वाद हमारे लिए बहुत जरूरी है और खास करके महाराष्ट्र में हमारी आगाड़ी बहुत मजबूत है हम ची फार मजबूत है कोणी हलवना नहीं आम्ही टक्कर द्यायला तयार आहोत आणि तीनी पार्टी मिळून जे काम आज करत आहोत आणि राहुल गांधीजींनी जे सगळ्यांना एक मंत्र दिले की डरो मत कुणी भ्यायच नाही तुम्ही भिला डरगे तो मर मरगे उडिंगेच नाही त्यासाठी तुम्ही एक होऊन इलेक्शन मधे जस तुम्हें पार्लमेंट इलेक्शन मध्य एक हो जास्ती सीट दिला आघाडी लघाड़ी ची सरकार महाराष्ट्र सुख संपत सग सग भांडू आयाक नहीं आणि स नकली पार्टी है आता बीजेपी हे करू लगा प्रयत्न कसा तोड़ा कसा पैसे देऊन वोट घ्याव मला वाटतं एक स्कीम काहीतरी त्यांनी काढले असं सा सांगितले कोणता स्कीम ते बहीण हा अरे दोन हजार रुपये पैसे देऊन ते एक योजना काढली ना देनी सगळ्या स्त्रियांना देणं आणि त्या पैसा दिल्यामुळं ते महिला त्यांना वोट देतील स्त्रिया त्यांना वोट देतील ह्या समजुतीनं ते लोक पैसे द्यायला सुरू केले अहो तुमचं दोन हजार रुपये बघता दोन हजारासाठी तुमचं स्वाभिमान विकता महाराष्ट्राचा स्वाभिमान गिरवी राहत ठेवता मोदीकडे गिरवी ठेवता तुम्ही दोन हजारासाठी एक हजारासाठी मोदीला तुम्ही गिरवी ठेवता महाराष्ट्रात त्यासाठी पैसेला ठोकर मारा आणि एक होऊन हे महाराष्ट्र विकास आघाडीला निवडून आणा आमची सरकार येईल तुम्हाला जे पाहिजे ते आम्ही करून देऊ आणि महाराष्ट्र जे उभे आहे यांच्यामुळे उभा राहिला नाही ते याच्या पाठीमागे आम्ही सांगितलो चव्हाण होते दादा होते शरद पवार केले पतंगराव केले अनेक लोक शिंदे केले किती लोकांचे नाव घेऊ अरे यांनी तयार केलं मसाला आणि ते आता हे क्लेम करू लागले यांच्या हातून काही होणार नाही काय करें तर अमित करू आणि आमच्या मूळ देशात अगोदर पासून शेतकऱ्याकडे आम्ही लक्ष दिले आणि शुगर फॅक्टरीज आणि सामान्य जनताला शिक्षण देण्याचे काम हे सगळा आम्ही केले म्हणून ते आम्ही धैर्यानी सांगू शकतो तुम्ही काय केला सांगा फोड़ना आनी तोड़ना, अंतो आनी आता इलेक्शन यूला ले हरियाणा में इलेक्शन आये आनी जम्मू कश्मीर में ते महाराष्ट्र में ते आये झारखंड में ते आये हे सकले इलेक्शन में ते आमी चिंकु तो चिंकला नंतर महाराष्ट्र अगर चिंकला सारा देश जिंकेल महाराष्ट्र जर जिंकेल सारा देश जिंकेल आणि मोदीची सरकार थोड्याच वेळात जाईल इथली सरकार बीजेपीच तर होईल पण मोदी सुद्धा अटक तो सुद्धा जाईल एवढच विनंती तुमचं करतो तुम्ही सगळे लोक एक होऊन आम्हाला पाठिंबा द्या सहकार द्या आणि तुमच्या आशीर्वादाने चांगली सरकार महाराष्ट्रात बनवू नमस्कार जय हिंद जय भीम जय महाराष्ट्र काय सांगली जिल्ह्याच्या बहुजन समाजाच्या वतीनं राहुल गांधी यांना गोंगड आणि काठी आणि खरगे साहेबांना पाटील सर करतील अशी मी त्यांना विनंती करते